तो हाँ जी, सभी दोस्तों को राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे एक और मज़ेदार ब्लॉग में। तो दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ, आज मैं अपने घर वालों के साथ करने वाला हूँ स्नीजिंग प्रैंक, जो कि इसके साथ होगा। ये दोस्तों कॉलिन है। फिलहाल तो मैंने इसमें पानी भर रखा, कॉलिन तो दोस्तों ख़त्म हो गया। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ ऐसे करके। भैया तेरे जुकाम हो रहा लगा है। हाँ मम्मी, भैरो रात की चाय बना दियो बढ़िया से अदरक वाली। बना दे। ए भैया तेरे को ज्यादा ही हो रहा लगा। हाँ मम्मी, है तो रहे हो। अब पर एक और थोड़ा सा। ठीक है। ए भैया तेरा तो जा बाहर जाकर साफ कर ले। तो दोस्तों, मम्मी के साथ तो भैया कर दिया प्रैंक। मम्मी ने तो खास इतना रेस्पॉन्स करा नहीं, मतलब वैसे हालांकि मार लगनी तो बच गई है, पर इतना खास ना हो हमारी मम्मी को। तो मैं यहाँ पे दिखाऊं, अब मैं करूँगा भैया मोटी गेल, अपनी बहन खुशी गेल। जब दिखाता हूँ वह क्या रिएक्शन आएंगे। वह गेल तो लगा लो, बढ़िया करूँगा प्रैंक करते बेहतरीन। ठीक है, दिखाता हूँ। मोटी, ओ मोटी, कर क्या रहे हो तू? छींक मारी तूने? आज जुकाम है रो बेन, तो पागल नहीं है। मेरे मुंह में मारेगा छींक। पढ़ती ऐसा परे रहे। परे का मर ले। हाँ चल तो। मेरे भी करेगा जुकाम। खत्म। हट से तू रो। हे रो। तेरे छींक मारी ना? छींक मारी तो जुकाम है रो, छींक मार जाएगी। साफ कर या साफ कर। ले साफ करो, साफ साफ करो। कर है कि कमा दे लो। ले तो साफ। मैं क्यों छींक मेरे ऊपर छींक ले रहा है? रुक जा, तसल्ली साफ से। करो। साफ करो, रुक जा रुक जा रुक जा, साफ करो। कहाँ लगी ना? यहाँ गर्दन में जल्दी। भाई कुत्ते। तो दोस्तों, इसको भी मैंने, इस मोटी को भी अपनी टीम में ले लिया, शामिल कर लिया। तोड़ देती हूँ, बता रही हूँ। दोस्तों वैसे ये तो बिल्कुल असलियत मान गई थी, कह रही है भिचंड कर दिया। दोस्तों जुकाम होता तो सोच रही सच में क्या हो रहा है, फेंकने लग रहा है थूक। दोस्तों ये तो नॉर्मल सी बात है, जाड़े आ गए अब, मतलब आ ही गए लगभग, तो ठीक ठाक तो चलती है ये। जुकाम वकाम तो होता ही है, मतलब जाड़े आ गए तो थूका वो दूसरे हमेशा ही है। तो दोस्तों अब ये तीनों मेरे साथ है। ये तो खैर शुरू से ही था, ठीक है। और ये हमारी बहन मोटी, मोटी और सबसे खोटी। तो दोस्तों अब हम आपको दिखाते हैं, अब हम तीनों शामिल हो चुके हैं। मम्मी भी शामिल है, लेकिन मम्मी यहाँ पर काम कर रही है कुछ, तो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी हम करने वाले यही प्रैंक अपनी ताई जी के साथ और हमारी भाभी श्री के साथ। कबीर अभी है नहीं घर पे, कबीर अपने टूर पे गया, स्कूल ट्रिप पे, तो वो थोड़ी देर में आने वाला। अगर वो टाइम से आ जाएगा तो उसके साथ भी करते हैं, ठीक है दोस्तों। ओके, मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ भाई, ठीक है दोस्तों। कबीर आ चुका है स्कूल से, तो पहले इसी के साथ दिखाता हूँ मैं आपको प्रैंक, ठीक है। देखते रहिए दोस्तों, दिखाता हूँ। आओ भाई, आओ से कैसी रही ट्रिप? ठीक है, एक पलंग गई छी अरे गई छीक ले। क्यों जुकाम है रो, आदि ठीक तो कहीं भी आ सके। तो दोस्तों, जैसा मैंने प्रैंक बताया था वैसा हमने कर दिया है कबीर के साथ, क्योंकि कबीर भी अपनी स्कूल ट्रिप से आ गया है। लेकिन यार उसके साथ तो हम ढंग से कर ही नहीं पाए, उसको पता ही चल गया। उसने देख लिया कि हमारे हाथ में कॉलिन था और कॉलिन से हम स्प्रे कर रहे थे, मतलब एक तरीके से उसके साथ स्नीजिंग का झूठा प्रैंक था, समझ गया। उसके साथ इतना मजा नहीं आया। मैं आपको दिखाता हूँ, अब हम करने वाले हैं ताई जी के साथ प्रैंक। तो देखते हैं, मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा यही लगता है कि ताई से ही रेस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि वो इस टाइम टीवी देख रही है। और जब औरत लोग टीवी वगैरह देखते हैं तो समझ जाओ आप, तांडव हो जाता है, ठीक है। है छोरा जुकाम हो रहा है।
हाँ मम्मी हाँ, है कोई तो चाय ले। पानी पी ले। हाँ पी लो हाँ, मम्मी तेज अदरक करा अदरक दे। गिरवा के ना। अदरक हाँ। की पे वो। हाँ। हाँ। ए छोरा बेसहूर मेरे ऊपर ही छींक दिया। और जो- कोई बैठ बैठ चलो बड़े साफ कर ले जाकर ना। छींक तो कहीं भी आ सके। हाँ, कहीं भी आ सके। बेसहूर ने छींक दिया। चल जा बाहर कर बैठ बैठ मेरे ऊपर ही गिरेगा। चल भागे रे। जाओ ना कर काम साहब। चल चल जाकर रेट वेट साफ कर ले। चिकन लाग रहा है रेट फेंक के। भाई क्या कर रहे हो? भाई काम कर रही हूँ। काम कर रहे हो? अच्छा जी। है जतिन, जुकाम हो रहा है? चाय बना दूँ? ना भाई पर एक मम्मी बनवा लूंगा अदरक वाली। ठीक है तो भाई। है जतिन क्या कर रहा है? भाई पर एक ही जाओ आया लो रोते रहो सब। ए बाप रे, जा। आज तुम भगा रहे हो ना मतलब। ना भाई जा, वायरल करेगा हमारा तो। हम तो जा, चले ही जा। जाएंगे। पीछे कहाँ छुपा रखो है दिखाइयो। कुछ तो है। प्रैंक कर रहा है। चलो ठीक है पता दोस्तों, चल गया भाई। आगे पता। जुकाम में रहता है। हमारे ऊपर झुंडा मार के रहे साहब यार। तेरे काम आए है हो तो जुकाम ही तो है हो हमारे मतलब। मन शांत है फिर तुम हाँ, साफ करें। ये बात है ही मतलब। अच्छा मत समझो बात साफ करना करता फिर क्या ना ये बात सभा में उठेगी मतलब आज भांजे को मना करके छींक लेगी भी। अब तो मेरे ऊपर करते मैं मैं तो जानवर लेकर के होते हैं भाई ये भी आ सके जी। अच्छा हमने नाम दी हमारे यहाँ तो इसी मान चीज़ ले। है। तो दोस्तों भैया हमारे मामा श्री भी पता चल गई है प्रैंक कर रहा हूँ मैं अनि थोड़ी देर पीछे ढोली बज ढोल जा तो बजता। क्यों ऐसो भैया बड़े तो है ही भैंसबाजी हैगी तो बताओ पिटे पिटे तो इनमें भान जाइए हाँ। ढोल बज जा तो और युओ भैया बिहाइंड दी कैमरा मतलब जो कैमरा मैन हो ना वैसे में हाँ। यो या ये- सबरी बात की पता ही अब देख लियो आप ब्लॉग में प्यार दियो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करियो बता दियो यही ना करो और शूट यो हमारा आजकल कैमरा मैन बन रो छोटा हो सके ठीक है दोस्तों ठीक है बाय लाइक शेयर कर दियो ठीक ओके।